let them pass. तम्मे कौन करू थिलो? मु पुआबो को बंदा बना करी घर को नऊ थिली। बहु? ये तो मो बहु। आमो पुआ ताको बेदी रे बसी के बाहाई सांगे ने के घर को आछी माने सी आमो बहु। पुओ जाई बाहाई नै आसिला। आउ तमे बहु करी ताको घर को नै जीवो। आउ मु कहि नै। तमे मत्ते कहिथिलो। श्लोक रो बाघर रिया सहित ठीक हेछि बोली। निजे राजन महापात्र प्रस्ताव नहीं आसते बाबा मो कथा टिके सुन मो चुप कर तो जीवन रे तू जा हबा को चाहिचु मु सेटा करैछि ता परे तू बहु समय रे मते इग्नोर करिचु से सब कथा को मु फ्रेंडली नहीं थिली किंतु बो पुओ बा हे जीवो आ मु जानिबि नै कौन तू प्रमाण करिया को चाहूचु ये घरे सोमेश दास रो किसी आवश्यकता नहीं सुन तो मुंडो को हाथ पाई तो एबे जा आउ को छात तले मुंड गुंजीबु एटा मो घर गेस्ट हाउस नुहे सुन श्लोक जहा करची ठीक करची भलो करची तमे चुप रुह एमती कौन कौ बाप मो पूर्णिमा को भल पाई आई पर लोक राजी हो झी को मो सहित बाहर करोर जड़े बापा अच्छी पचार दरकार यही से भाभी पारे ना ये झी बाबत मोर आपत्ति अच्छी बोली जानी शुणी मत न जन चुपचाप आर बाहर सारी दे समुदी समुदी मो कथा टे शुणु एक्चुअली परिस्थिति टी अलग था से बहुत कथा कही तबे तबे बागरटा विधि मुताबक है हाँ तमें किए झीर मौसा पूर्णिमार मौसा संजय मोर ए झी सहित कौन सी संपर्क नहीं मौसा मोपाई किए एटा आम घर कथा निज इज्जत को नहीं दूरे रुह नहले परे आउ किछि कहिबो नै संजय कौच अंकल आपण जानी मुझे केवे भी मिछ कहे
ତା ଛଡ଼ା ଏ ସବୁ ଯାହା ହେଇଛି ସେମିତି କିଛି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଭୁଲ ନୁହଁ। ଅଙ୍କଲ ଆଗ ପୁଅ ବୋହୂଙ୍କୁ ଘରକୁ ଯିବାକୁ ଅନୁମତି ଦିଅନ୍ତୁ, ଆମେ ଘରେ ବସି ଏସବୁ ବିଷୟରେ କଥା ହେଇପାରିବା। ତା ଛଡ଼ା ଏମିତି ବାହାରେ ଦାଣ୍ଡରେ ଏସବୁ କଥା କଥାବାର୍ତ୍ତା କ'ଣ ଠିକ? ଧନିଆ, ଆଗ ନିଜକୁ ପଚାର, ତୁ କିଏ? ବାସ୍ ସେଇ ସୀମା ଭିତରେ ରହ। ଶୁଣ, ବନ୍ଦାପନା ସରିଛି, ଝିଅଟା ଆଉ କେତେ ସମୟ ଏଠି ଠିଆ ହେଇଥିବ? ଯୋଉ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତା ବାପା ରାଜନ ମହାପାତ୍ର ଏଠିକି ନ ଆସୁଛନ୍ତି। ତୋ ପାଇଁ ମୋର କି ମୋ ପରିବାର ସମ୍ମାନରେ ସେମିତି ଆଞ୍ଚ ନ ଆସେ। ତମର ଯଦି ମନେ ରହୁନି ତାହେଲେ ପୁଣି ଥରେ ମନେ ପକେଇ ଦଉଛି। ମୋ ପୂର୍ଣ୍ଣିମାଙ୍କୁ ବାହା ହେଇଛି ଆଉ ସିଏ ଏବେ ମୋ ସ୍ତ୍ରୀ। ମୋର ସବୁ ଅଧିକାର ଉପରେ ତାଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଧିକାର ଅଛି। ଆଉ ଏ ଘରର ପୁଅ ହିସାବରେ ଯଦି ମୋର ଏ ଘରେ କିଛି ଅଧିକାର ଅଛି ତାହେଲେ ମୋ ସ୍ତ୍ରୀ ହିସାବରେ ବି ତାଙ୍କର ଏ ଘରେ ଅଧିକାର ଅଛି। ଆଚ୍ଛା, ସିଧା ଅଧିକାର ପାଖକୁ ଚାଲି ଆସିଲୁ। ସିଏ ତୋ ସ୍ତ୍ରୀ, ତେଣୁ ତୋ ଉପରେ ତୋର ଅଧିକାର ଅଛି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ତୋ ବାପ, ନିଜ ପୁଅ ଉପରେ ମୋର ଅଧିକାର ନାହିଁ, ତୁ ଏଇଆ କହୁଛୁ? ଆଗରୁ କଥା କଥାରେ ମୋର ମଜାକ ଉଡ଼େଇବାଟା ତୋର ଅଭ୍ୟାସ ଥିଲା, ଆଉ ଏବେ କାମରେ ମଜାକ ଉଡ଼େଇବି ବୋଲି ମୁଁ କେବେ ଭାବିନଥିଲି। ମା ପୁଅ ମିଶି ମୋତେ ଏମିତି ଠକିବ ବୋଲି ମୁଁ କେବେ ବିଶ୍ୱାସ କରିନଥିଲି। ସବୁ କଥା ନ ଜାଣିକି ତମେ କିଛି ବି କୁହନି ବାପା, ଏମିତି କେହି ବି ଠକି ନାହାନ୍ତି, କେହି କାହାକୁ ଠକି ନାହାନ୍ତି, ବରଂ ଆମେ ଠକାମିରୁ ବଞ୍ଚି ଯାଇଛେ। ଆମେ ବଞ୍ଚି ଯାଇନେ ଶ୍ଳୋକ କହ, ବଞ୍ଚିଗଲେ ରାଜନ ମହାପାତ୍ର। ତୁ କ'ଣ ଭାବୁଛୁ, ଏ ଝିଅ ବିଷୟରେ ମୁଁ କିଛି ଜାଣିନି? ଇଏ ସେଇ ଝିଅ ଯାହାକୁ ଅଲକ୍ଷଣୀ କହି ରାଜନ ମହାପାତ୍ର ଆର ମୁହଁ ଚାହୁଁନଥିଲେ। ସାନ ଝିଅ ସହିତ ବାହାଘର କରିବେ ବୋଲି କହି ତତେ ଟ୍ରାପ୍ କଲେ, ଆଉ ଶେଷରେ ଏ ଅଲକ୍ଷଣୀ ଝିଅକୁ ତୋ ବେକରେ ଛନ୍ଦି ଦେଲେ। କ୍ଷମା କରିବେ ବାବା, ଯାହା ହେଇଛି ସେଇଟା କରିବାରେ ମୋ ବାବାଙ୍କର କିଛି ଦୋଷ ନାହିଁ କି ମୋର କିଛି ଦୋଷ ନାହିଁ। ମୋ ବାବା ମୋତେ କାହା ବେକରେ ଛନ୍ଦି ଦେଇନାହାନ୍ତି, ବରଂ ନିଜ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ମୋ ବାବାଙ୍କୁ ଠକି ଦିଆଯାଇଛି। ବାଃ, ଠିକ କଥା କହିଛୁ, ତୋ ବାପାଙ୍କୁ ଠକି ଦିଆଯାଇଛି, ଆଉ ଠକିଛି କିଏ? ନିଶ୍ଚୟ ମୋ ପୁଅ। ଏମିତି ଗୋଟିଏ ପିଲା ଯିଏ ତୋ ବାପାକୁ ଠକିଛି ଆଉ ତା ବାପାକୁ ଠକିଛି, ତାକୁ ବାହାଇ ତୁ କାହିଁକି ଏଠିକି ଆସିଲୁ? ଠକ ସହିତ ରହନା, ପଳା ପଳା ଏଠୁ। ବାପା, ତମେ ତାଙ୍କୁ ଏମିତି କହିପାରିବନି। ତାହେଲେ ତତେ କହୁଛି ଶୁଣ, ତୁ ମୋତେ ଧକ୍କା ମାରି ଏ ଘରୁ ବାହାର କରିଦେ, ନହେଲେ ମୁଁ ତାକୁ ଧକ୍କା ମାରି ଏ ଘରୁ ବାହାର କରିଦେବି। ଆଇଦର ଅର୍, ତୁ ଡିସାଇଡ୍ କର। ଏବେ ବୁଝିପାରୁଛି ମୁଁ ତମେ ପୂର୍ଣ୍ଣିମାଙ୍କୁ କାହିଁକି ବିରୋଧ କରୁଛ। ତମେ ଏବେ ଯାହା ଯାହା ସବୁ କହିଲ ନା, ସେଥିରୁ ଗୋଟେ ବି ବିରୋଧ କରିବାର ପ୍ରକୃତ କାରଣ ନୁହେଁ। ଆଉ ଯୋଉଟା ପ୍ରକୃତ କାରଣ, ତାକୁ ମୁଁ ବିରୋଧ କରେ। ତାହେଲେ ମୁଁ ଏ ଝିଅକୁ ବିରୋଧ କରେ।
बाबा तुम एठ चले जाओ वो चाहे दे मो पई तुमरो अपमान हो अपमान तो है सर छे कौन चांदी अपनो आपनकर ए झियो को मो घरे मु स्वीकार करि परिबि नै कि आपनकर दुर्भाग्य रो बोझ को मो मुंडे बा पई प्रस्तुत नुहे कहवा को चाहिए मु बहुत किसी कहीपरि कि श्लोक रुह को चाहे मु चुप रोचे श्लोक मोपाई बहुत उपकार कर उपकार को आखि आगे रखी मु बहुत सही सारे और एवं सोचे एटी धक्का खाई मु मो झी को छाड़ पारे मो पूर्णिमा को लेकिन जाऊे गोटे मिनट बापा आउ किए मानतु कि न मानतु पूर्णिमा होती मो स्त्री आउ ये घर छाड़ देले सहर में एमती बहुत घर अच्छे जो मुझे रहीपरि दरकार नहीं श्लोक तुम्हें ना मो घरे जगार अभाव अच्छे ना मो हृदय तुम जदि आसब मु स्वागत करी कहले ना बस बाबा आपण आसतु व्यस्त अच्छ कि नाई कह गोटे मजादार खबर अच्छे शुण दिनटा भलरे कटिबो काली रातिर अपमान नियाटा एजाए लिभिनी खुशी हबा पई सेमतिया खबरटे दरकार पूर्णिमा को बहु भावरे स्वीकार करिबा पई श्लोक रो बापा मना कर देले रियली वाओ तापरे तापरे राजन जाय के सेठी पहुंचिला सीए श्लोक आउ पूर्णिमा को नेकि सेटु पळे आसिला तांकु नेकि कोन से घर को आसी ना एजे तो फेरी नाती राजन पूर्णिमा को धरि के पूर्णि थरे घर को फेरिबो मते काय लागुनी अच्छा ए सब खबर तुमको संजय बाबू देई नांदी तो ना सकाळे पूर्णिमा ओ श्लोक घर बाहर जिबार घंटा क परे राजन हटा तरतर ही घर बाहर गले मोर काय के संदेह आला मो संजय को फोन करि परथांती हेले फोन कलिनी कहीं कथार मोर टिके भी विश्वास ना मोर मन पड़ा श्लोक घर पाखे मो जे परिचित व्यक्ति अच्छा फोन कर पचारे मत सब कथा कहले श्लोक पूर्णिमा को लेकिन कौटि गला से खबरटा मोर दरकार शुण मो खबर पाइला मैंने तुमको जनदेवी मुझे
राजन तांकु नहीं कि कोठी की जाई पारे एबे बहुत किछि घटिबा मोर खाली टोटल अपडेट दरकार सब मिली जीव किंतु आखि दृश्य किछि गोटे हब्बा दरकार हबो कारण मोनिका राय एबे तार मास्टर चाल चले कुआड़े गले दीदी राजन को कोड़ी देखी चुकी कुआड़े जाइछन त देखिनी हेले घर व्यस्त होइ कि जेबार हम देखी छी घर बाहर की केते बेले हाँ घंटे रु अधिक समय हम बाहरी गले तो तू जाने ना मुझे जी दूर जानी से बोधे श्लोक घर को जा श्लोक घर को ए खबर मु बाहर लोक पाखर पाई हेले ए कथाटा केते दूर सत आ केते दूर मिछ सेटा जानी तो राजन राजन तुम क्या न जाने कि कौन जाइल किसी प्रॉब्लम है कि राजन कौन है तू मुह सुखी जा मत लगुच पूर्णिमा को लेकिन बोधे किसी असुविधा है श्लोक बापा पूर्णिमा को स्वीकार कर कौन है टे खोल कह पूर्णिमा पर झील को स्वीकार करूना कहीं बापा जहा कहले से न जन बाहर कहीं से अड़ बस आमर चिंता करार कि ना बापा ठीक समय पहुँचिकी सब ठीक करदे एबु दीदी और हीरो आम सांगे रे मु तो बहुत खुशी हाँ दीदी हीरो भीतर को आस हे भगवान बाहागर पर दिन सासु घर बिदा श्लोक तम घर लोक एमती करे पूर्णिमा किसी भूल कला कि अरे नाई पूर्णिमा किसी भी करनी एटा श्लोक आपा भीतर कथा अरे दीदी हीरो ये ठिया है कि रही लगे कि भीतर को चल चल रह रेखा ये कौन है रेखा तुम ये कौन कह से घर भितर को आसी पारे ना आसी पारे एत सहजरे मुझे मो घरे पूरे देवी ए रेखा हटात उल्टा कथा कौन कह ए घरे पाद दबा आगुरु किछि विधि विधान अछि सेटा पूरण करबाक पड़िबो जारिया बंदाण थाली नै कि आसिबो बंदाण करी आगो बरण करा जिवो ता परे घर को आसिबे सेमति केमति हे जिवो मामा तमे बिना
ने दीदी छिड़ा ही रु कहीं शंकर बजा आ हाँ दे दे बहुत बड़ा खुशी कथा ना झी जुआई घर को आ मत क्षमा कर दियो बाबा भाग्य और परिस्थिति मत पुणी आनी तमरी पाखरे छाड़ी देला मु आशीर्वाद करुची मोरी सामनारे थाई तमें दीजन कलबल हुआ आ मु तमको देखी शांति पाए।